भाई ये कोई नॉर्मल गार्बेज ट्रक नहीं है, ये है हॉट व्हील्स टोटल डिस्पोजल। और सरप्राइज ये है कि ये एक्चुअली 2026 का ट्रेजर हंट है। ग्रे बॉडी, ब्राइट ऑरेंज डेमोलिशन ग्राफिक्स और कॉम्पैक्ट हेवी ड्यूटी ट्रक डिजाइन इसे काफी यूनिक बनाता है। मोस्ट कलेक्टर्स सुपर कार्स के चक्कर में इसको इग्नोर कर देते हैं, बट रियल हॉट व्हील्स हंटर्स इंस्टेंटली टीएच सिंबल स्पॉट कर लेते हैं। ये कास्टिंग HW हैवी वेट सीरीज का पार्ट है और 2026 एच केस में ट्रेजर हंट के फॉर्म में रिलीज हुई है। अगर ये MRP पे मिल जाए, डेफिनेटली वर्थ पिकिंग अप फॉर कलेक्टर्स। फॉलो करो लेजेंड्स ऑफ व्हील्स फॉर डेली हॉट व्हील्स हंट्स, रेयर फाइंड्स और ट्रेजर हंट अपडेट्स।